क्या आप भी करना चाहते हैं मछली या मुर्गी पालन? मिलिए राम भरोस जी से, जिन्होंने मछली और मुर्गी पालन करके किया अपना भविष्य सुरक्षित। अभी मैं इंडियन आर्मी में जॉब करता हूं और अभी मेरी जो पोस्टिंग है भोपाल में है। मैं वहीं पर अभी ड्यूटी करता हूं। मैंने फ्रीडम ऐप्स के ज़रिए से 2 काम और अलग से अपने उसके लिए किया हूं। वो पहला है कड़कनाथ, जो पोल्ट्री फार्म है, जिसका भी छोटे स्तर पर मैंने स्टार्ट किया हूं। और दूसरा ये जो तालाब है, फिश फार्मिंग, इसको शुरुआत किया हूं। तो अगर आप भी मछली या मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो फ्रीडम ऐप पर ये कोर्सेज देखें।